सारा राज्य में आरंभ हो जाए भीषण वर्षा तेज पानीपाग को लेकिन अच्छी बड़ रिपोर्ट तेज आपण अंचल केते मात्रा वर्षा होची जमी कमेंट सेक्शन में कहतु तेज रिपोर्ट अनुसार आसंते 3 दिन राज्य विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा हम तेज जदि आज रिपोर्ट देखा आज नुआपड़ा बलांगीर कलाहांडी बरगढ़ सोनपुर झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ संबलपुर देवगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर आदि जिले में किसी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हम से नुआपड़ा बरगढ़ झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ आदि जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही एणु एसबू जिलापाई येलो वार्निंग जारी कर आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र तेज 23 और 24 तारिख में राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा हम तद्व्यतीत जदि आज कि आउ 2 दिन रिपोर्ट देखा तेज आगामी जदि देखा 3 दिन पाखापाखि 72 घंटा पर्यंत ओडिशार अधिकांश जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना रही जदि देखा आपण बालेश्वर हो भद्रक हो जाजपुर हो केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक अनुगुल ढेंकानाल प्रबल अति प्रबल वर्षा हम ऑरेंज वार्निंग एथपाई जारी कर मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ देवगढ़ संबलपुर झारसुगुड़ा बरगढ़ पुरी खोर्धा नयागढ़ कंधमाल बौद्ध सोनपुर कलाहांडी जिले में अति प्रबल वर्षा हम एवं जदि देखा आम वर्षा सह प्रबल बेगर घड़घड़ी और वज्रपात होबार संभावना रही तेबे जदि मुख्यतः आम गोटे कथा को नजर रखा पाखापाखि 1 ରୁ 2 दिन आप पाग सुखिला थिला तेबे आगामी 3 दिन पर्यंत ओडिशा रे एही सबु जिला मानकरे वर्षा हम अन्य जिला कथा यदि आम नजर पकाइबा सेहीपरि आपनकर आसी जाउची बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर मयूरभंज कंधमाल आदि जिले में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा हम तेज आगामी जदि देखा 48 घंटा पर्यंत वर्षा लगी रही जहाँ जना पड़ी पाखापाखि 3 ରୁ आपन 4 दिन जदि देखा वर्षा एमती लगी तेज आपण अंचल किपरि पानीपाग रोचे जमी कमेंट सेक्शन में कहतु बर्तमान जदि देखा आपंकर वर्षा सहित वज्रपात भीषण बेगर होची तेणु वर्षा को आपण मैंने सतर्क रुहतु वज्रपात को सतर्क रुहतु खुला स्थान को जातुनी तेज आगू एमती पानीपाग अधिक अपडेट जानापी चैनल को सब्सक्राइब घंटे बजातु वीडियो को लाइक शेयर करिए भूलुनी कमेंट करूँ से पर्यंत मु रही नमस्कार।